शाम के समय एक बकरी पानी की तलाश में चलते चलते एक गहरे गड्ढे में गिर जाती है। गड्ढे में बहुत सारी खून पीने वाली मछलियां होती हैं, जो बकरी से लिपट जाती है। बकरी दर्द से जोर जोर से चिल्लाने लगती है। तभी बकरी का मालिक रेस्क्यू टीम को कॉल कर देता है। रेस्क्यू टीम भागती हुई आती है और बकरी को उन मछलियों से बचाने लगती है। वे पानी के तेज प्रेशर से सारी मछलियों को भगा देते हैं। आखिरकार रेस्क्यू टीम बकरी को बचा लेती है। फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।